वन प्लस की ईयरफोन्स तो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो ईयरफोन्स है जो मैंने कल ही ऑर्डर की थी, तो मैं बता देता हूँ इसमें क्या क्या स्पेसिफिकेशन है और क्या क्या इसमें जो एक्सेसरी आती हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये जो है हमारे पास वन प्लस के जो ईयरबड्स हैं, ईयरफोन्स हैं, मैं दिखा रहा हूँ आपको। तो चलिए मैं इसकी स्पेसिफिकेशन बता देता हूँ। इसमें वॉक चार्जिंग है जो 10 मिनट में इसको फुल चार्ज कर देता है। तो आप एक बार चार्ज करने के बाद इसको 10 घंटे कंटिन्यू यूज़ कर सकते हो। जो इसकी बैटरी लाइफ है वो काफ़ी अच्छी है। तो 20 घंटे के लिए आपको मतलब आप सुन सकते हो। जो इसमें कंट्रोल है मैग्नेटिक कंट्रोल, आप इसे जो ईयरबड्स को बंद या चालू करने के लिए यूज़ करते हो। जो इसका रेजिस्टेंस है वाटर प्रूफ है, मतलब आप इतना पानी में अगर मतलब बारिश में भीग जाएगी तो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होगी। क्विक स्विच है, जब आप एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में कनेक्ट करना चाहते हो ब्लूटूथ से, तो ईज़िली आप दूसरे फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हो। लॉन्ग लेटेंसी मोड है। और जो ये बना हुआ है चाइना का है। वैसे चाइना का प्रोडक्ट नहीं यूज़ करना चाहिए फिर भी, लेकिन मेड इन चाइना लिख रखा है। तो मैं इसको खोल के दिखा देता हूँ आपको। तो ये जो इसके हैं मैंने ऑलरेडी खोल रखे थे, तो आप देख सकते हो। जो इसका मटेरियल जो यूज़ किया है इसको बनाने में, वो काफ़ी हद तक अच्छा है, मतलब जल्दी ख़राब नहीं होंगे। और जो इसमें चार्जिंग के लिए दे रखा है वो सी टाइप है। इसकी वॉल्यूम के लिए भी एक बटन दे रखे हैं जिसमें आप वॉल्यूम ज़्यादा कम कर सकते हो, और पॉज के लिए दे रखा है। और एक और स्विच दे रखा है जिससे आप दूसरे फ़ोन में 2 फ़ोन कंटिन्यू कनेक्ट करके एक फ़ोन से दूसरे फ़ोन में जाने के लिए सिर्फ एक वन प्रेस में आप दूसरे फ़ोन पे जा सकते हो। तो मैं आपको इसमें और दिखा देता हूँ क्या क्या इसमें है। सिंपली इसमें एक्सेसरी होगी शायद, मैं दिखा देता हूँ आपको। इसमें जो ये इसकी चार्जिंग केबल है सी टाइप की वो है। इसमें है इसके जो ऊपर के जो लगाने के लिए टिप्स आती हैं कि रबर वाले छोटे छोटे, तो आप अगर अपने एज के हिसाब से आप इनको सेट कर सकते हो, लगा सकते हो। बड़े भी हैं छोटे भी हैं, तो जैसे आपको सूटेबल लगे आप लगा सकते हो। इसमें मिलती है आपको मैनुअल, आप पढ़ सकते हो क्या, और वारंटी कार्ड। बस यही था।